So, good evening, students. This is the numerical pertaining to the eccentric loading. This is very important one, and you can by actually solving this numerical, you understand the clear cut concept of the eccentric loading. That what is the eccentric loading? That you understand that. Just see that what is the problem. The bracket is shown in the figure. This is the diagram which I have already made here. So the bracket is shown in the figure like this, is to carry the load of 45 kilonewton. So this load, actually this load is 45 kilonewton. Determine the size of the rivets. Hume kya find out karna hai? We have to find the size of the rivet. That is, we have to find, given kya hai hamara, P दिया है, लोड कितना है 45 किलो न्यूटन. शेयर स्ट्रेस इज नॉट टू एक्सीड 40 MPa, सो टाउ इज आल्सो गिवन, दैट इज टाउ इज आल्सो गिवन, दैट इज 40 MPa मीन्स न्यूटन mm स्क्वायर, मैं इसको मैं लिख लेता हूं. एंड वी हैव टू फाइंड द size of the rivet, means we have to find the size of the rivet, that is the diameter of the rivet as well as rivet hole, diameter of the rivet. Assume all the rivets of the same size. Aur jahan pe usne diya hai ki jo rivet ka size hai sabhi ka, wo kya hona chahiye? Same hona chahiye, right? So this is the problem, and this problem is from the eccentric loading, because here you have seen that the load, this is 45 kilonewton. This is not acting on the CG of the or centroid of the rivet system. This is lying, this is acting away at some distance from the centroid of the rivet system, that is at the distance of 500 mm, right? So J, this is eccentricity bhi aapko diya hai, E ki value is also given, that is 500 mm. So this is given as. Now we will start the problem. First condition, this is, he has given that since all the rivets are having the same size, right? So rivet ka size kya hai? Wo kya hai? Same hai. So isliye jo rivet ka size J hoga, the same size of the rivet this, same size of the rivet this, right? Now you come to this, you will focus to the diagram of this. Here you have seen that the rivets are symmetrically placed. Jahan se dekh lijiye, ये रिवेट है, जहां से लेके जहां तक डिस्टेंस इसका 120 mm है, फ्रॉम हेयर टू हेयर 120 mm, फ्रॉम हेयर टू हेयर 100 mm, फ्रॉम हेयर टू हेयर 100 mm, फ्रॉम दिस पॉइंट 100 mm. सो द डिस्टेंस ऑफ द रिवेट्स एज पर वर्टिकल डिस्टेंस, यू कैन से एज पर एज द हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, सो द डिस्टेंस ऑफ द रिवेट इज सेम, राइट? सो यू कैन से दैट द रिवेट्स आर प्लेस्ड, सिमेट्रिकली प्लेस्ड हेयर. तो फर्स्ट स्टेप था हमारा कि वी हैव टू कैलकुलेट द सेंट्राइड ऑफ द सिस्टम, बट एज पर द डायग्राम यू कैन सी दैट द सेंट्राइड ऑफ द सिस्टम दैट विल लाई ऑन दिस रिवेट ओनली, बिकॉज दीज आर सिमेट्रिकली प्लेस्ड, राइट? तो अगर मैं कहूं कि दिस इज योर रिवेट नंबर वन, दिस इज योर रिवेट नंबर वन, दिस इज टू, दिस इज थ्री, दिस इज फोर, फाइव, सिक्स, 7, 8 and 9. So it, there are total 9 number of rivets. So you can say n kitna hai isme, number of rivets means 9, right? So total number of rivets are 9. So I think so there is no need of this diagram, kyunki main ek separate iski diagram draw karunga, and then you can understand the concept clearly. तो इसका हमारा सिर्फ काम था कि वी हैव टू सी कि डायग्राम क्या है, एज पर डायग्राम बट वी हैव टू फाइंड आउट, राइट? सो देखिए, अब
तो मैं इसकी रिफ्टिंग सिस्टम की ही डायग्राम ड्रा करूंगा मैं, ये जहां पे आएगा यहां पे दिस इज द सेंटर, राइट। सो हम इसकी रिवट ले लेते हैं। सो सपोज आई विल से दिस इज योर रिवट नंबर वन, दिस इज योर रिवट नंबर टू, एंड दिस इज योर दिस रिवट, देन कम टू दिस, then come here and so these are your nine rivets. अब मैं इसकी नाम निकलेचर दे देता हूं उसको, ये आपका रिवेट नंबर वन, दिस इज टू, दिस इज थ्री, दिस इज फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट एंड नाइन, राइट। नाउ यू सी हियर, सो द सेंट्राइड, बिकॉज दीज रिवर्स आर सिमेट्रिकली प्लेस्ड, तो सेंट्राइड ऑफ द रिवर, दिस रिवर सिस्टम वेयर इट लाइज, इट विल लाई ऑन दिस रिवर नंबर फाइव। तो जो सेंट्राइड होगा इसका कहां पे लाई करेगा, ये जो रिवर नंबर फाइव है इसके ऊपर ही आपका सेंट्राइड लाई करेगा, राइट। सो दिस इज द, मैं एक रिवर सिस्टम का डिफरेंट डायग्राम्स इसकी ड्रा कर ली, and here now I will show the primary forces as well as the secondary forces and the directions of the primary force as well as the secondary force, just understand that. So let us understand now, this is the problem, P jo diya hai 45 kN, tau diya hai hame, diameter of the rivet or centricity hame jahan pe given hai, right. So now we will start the problem. तो इसमें पहले हम डायरेक्ट शेयर स्ट्रेस निकालते हैं, व्हाट इज द डायरेक्ट शेयर स्ट्रेस इन दिस केस। सो डायरेक्ट शेयर स्ट्रेस क्या होगा, सो डायरेक्ट शेयर स्ट्रेस, डायरेक्ट शेयर स्ट्रेस या जिसको हम प्राइमरी शेयर स्ट्रेस भी कहते हैं, दैट इज पी एस, है ना, आर इट हियर आई विल डिनोट इट पी डैश, this is equal to load divided by number of rivets, right, because direct shear stress is same in all the rivets, direct shear stress jo hoga wo sari rivets ke upar same hoga, aur agar is pure system ke upar load jo hai p jo load hai wo act kar raha hai to kya hoga, jo shear stress produce hogi हर रिवेट के ऊपर अपनी शेयर स्ट्रेस प्रोड्यूस होगी, बट वो शेयर स्ट्रेस जो होगी वो क्या होगी, हर शेयर स्ट्रेस उसको रजिस्ट करेगी लोड को, और वो जो शेयर स्ट्रेस होगी हर रिवेट के ऊपर अपनी डायरेक्ट शेयर स्ट्रेस होगी। सो उसको कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे, जो हमारी टोटल वैल्यू ऑफ द लोड होगी दैट इज डिवाइडेड बाई द नंबर ऑफ रिवर्ट्स, तो जो हमारा शेयर स्ट्रेस हमारा फाइंड आउट होगा। सो मीन्स 45 डिवाइडेड बाई 9, सो दिस इज 5 kN, right? You understand this? This is your 5 kN. Now, this you have calculated. Acha. Now, we will calculate the secondary shear stress. We will calculate the secondary shear stress. Ji, maine calculate kiya hai. Iski direction bhi jahan pe de deta hu main. So, iski directions kya hongi? The direction of the primary shear stress, that is in the opposite direction of the vertical load,
this its direction is opposite direction of the load acting, and here you have seen that the load is acting in the vertically downward direction. So iski directions jo hogi wo kya hogi, upward direction hogi, p dash 1, this is p 2 dash, right? ऐसे ही आपका P 3 डैश, ये आपका P जहां पे P 4 डैश, इनकी डायरेक्शंस लेते चलो आप, वर्टिकली अपवर्ड, वर्टिकली अपवर्ड, वर्टिकली अपवर्ड, ये आपका आ गया P 5 डैश, this is P 6 dash, this is vertically upward just like this, P 7 dash, this is vertically upward, P 8 dash, and this is vertically upward, P 9 dash. So first step is over. Here I have calculated the direct shear stress, magnitude of the direct shear stress, as well as I have given the directions also on the rivet system. Every rivet ke upar iski direction kya hogi, kis position pe, kis direction pe act karegi, this I have given. Ab iska upward direction kyun hua? Because the load that is acting in the vertically downward direction. So here is the shear force. Shear force means resisting force, and resisting force is always opposite to the direction of the applied load. So its direction is like this. You understand that vertically upward direction. Now we will go for the calculation of this secondary shear stress. Achha. So turning moment kitna hoga? Turning moment bhi nikal lete hum. Turning moment produced by the load P at the eccentric distance E. कितना है, दिस इज इक्वल टू पी इनटू ई. सो पी इज योर 45 किलो न्यूटन है, ई कितना है आपका 500 है, इनटू 10 ऑफ 3 भी ले लो, मैं इसको न्यूटन में कर लेता हूं. सो दिस इज हाउ मच, कैलकुलेट करो, 45 इनटू 22.5 into 10 raised to power minus 6. 22.5. This is 22.5 into 10 raised to power 6 Newton mm. Right? So this is your टर्निंग मोमेंट पी ई की वैल्यू आपने निकाल ली, ठीक है. अब आते हम, ये वैल्यू आप नोट करके रख लीजिए, पी ई की वैल्यू भी और ये 5 किलो न्यूटन की भी, क्योंकि मुझे रफ करना पड़ेगा ये, ठीक है. सो अब देखिए आगे, सेकेंडरी शियर स्ट्रेस. अब हम सेकेंडरी शियर स्ट्रेस निकालेंगे, सेकेंडरी शियर स्ट्रेस. तो सेकेंडरी शियर स्ट्रेस क्या होगा, वन के ऊपर जैसे P डबल डैश 1,
P2 double dash, P3 double dash, P4 double dash, P5 double dash, P6 double dash, P7 double dash, P8 double dash, and P9 double dash, है ना। ये हमारी सेकेंडरी शेयर स्ट्रेस होगी ऑन ईच एंड एवरी रिवेट बिकॉज दीज देर आर द 9 नंबर ऑफ रिवेट्स। तो मैंने सेकेंडरी शेयर स्ट्रेस को P डबल डैश के साथ डिनोट किया है और जो आपका प्राइमरी शेयर स्ट्रेस थी उसको मैंने सिंगल डैश के साथ डिनोट किया है, राइट। सो इट मींस के देर आर 9 नंबर ऑफ शेयर स्ट्रेसेस ऑन ईच एंड एवरी रिवर्स। इसके ऊपर क्या होगा, अब हमें ये सारी वैल्यूज हमें निकालनी है, जहां पे मैं सारी वैल्यूज आपको निकाल के दे दूंगा, लेकिन अदरवाइज आपको क्या करना है कि आपको फाइंड आउट करना है कि जो क्रिटिकल आपकी हैवली लोडेड रिफ्टिंग कौन सी है, और जो हैवली लोडेड रिफ्टिंग होगी उसी को ही हम कैलकुलेट करेंगे, उसी के ऊपर हम रिजल्टेंट को फाइंड आउट करेंगे। तो हम क्या कर सकते हैं कि जो हैवली लोडेड रिफ्टिंग होगी उसी की शेयर फोर्स की वैल्यू मैग्नीट्यूड हम निकालेंगे, राइट। बट जहां पे आपको पूरा प्रॉब्लम समझाने के लिए ये सारी वैल्यूज वन बाय वन आई हैव टू कैलकुलेट, राइट। सो बिफोर कैलकुलेटिंग द वैल्यू ऑफ दिस सेकेंडरी शेयर फोर्स, तो इसका क्या प्रोसीजर था, इसका प्रोसीजर था कि जो आपका रिवेट्स है ये आपका क्या है, ये ऑल रिवेटिंग सिस्टम का ये आपका सेंट्रॉइड है, तो जो आपकी रिवेट्स है आप इनको क्या करेंगे, इसके साथ जॉइन करेंगे, राइट। जो ये आपका इस तरीके से आपका ज्वाइन होगा, पहले जितने भी रिवर्स सिस्टम है ये आप ज्वाइन कर लीजिए, ये थोड़ा सा टेढ़ा हो गया मेरे से, राइट। अदरवाइज ये सारा सिस्टम इस तरीके से ज्वाइन कर लेंगे आप, राइट, इस तरीके से। सो ज्वाइन द सिस्टम लाइक दिस, जितना भी रिफ्टिंग सिस्टम है इसको क्या करेंगे आप, इस तरीके से ज्वाइन करेंगे, राइट। तो ऑल द रिवर्ट्स के जो सेंटर्स हैं, सेंटर पॉइंट से क्या करेंगे, सीजी के ऊपर आप क्या करेंगे, इनको आप ज्वाइन कर लेंगे एक लाइन के साथ, दिस इज द फर्स्ट स्टेप, राइट। अब ज्वाइन करने के बाद क्या होगा, तो ज्वाइन करने के बाद जैसे ये पॉइंट रिवर्ट नंबर वन को सेंट्राइड से ज्वाइन किया तो मैं इसको आर वन लिख सकता हूं, ये टू से ये बिकॉज दिस इज द रेडियल डिस्टेंस, दिस इज द रेडियल डिस्टेंस ऑफ द रिवेट फ्रॉम द सेंट्राइड, तो ये रेडियल डिस्टेंस कितना होगा इस रिवेट का सेंट्राइड से, आर वन, इसका रेडियल डिस्टेंस कितना है आर टू, इसका कितना है आर थ्री, इसका कितना है आर फोर, आर फाइव क्या होगा, आर फाइव तो होगा नहीं, आर फाइव आपका जीरो होगा बिकॉज आर फाइव जो रिवेट नंबर फाइव है वहीं के ऊपर ही आपका क्या है सेंट्रॉइड है, तो आर फाइव क्या होगा आपका जीरो होगा। सो आर फाइव हमें लेने की, आर फाइव हम जीरो लेंगे, सो देन ये रिवेट नंबर सिक्स है, सो दिस डिस्टेंस इज आर सिक्स, दिस इज आर सेवन, हाँ इसको भी ज्वाइन करो, तो जे आपका आ गया आर एट एंड दिस इज आर नाइन, राइट। तो जे आपके डिस्टेंस आपके आगे फ्रॉम द रिफ्टिंग सिस्टम से, तो हम क्या करेंगे आप इनकी वैल्यूज निकाल लेंगे, आर वन आर टू आर थ्री आर फोर आर फाइव आर सिक्स आर सेवन आर एट आर नाइन, इसकी हम क्या करेंगे रेडियल डिस्टेंस की मैग्नीट्यूड निकाल लेंगे। तो इसमें देखिए आप, पहले तो आप देख लीजिए यहां पे जो R1 है बिकॉज दीज रिवेट आर सिमेट्रिकली प्लेस, सो R1, R7, R9 एंड R3, R आर इक्वल, R1 इज इक्वल टू R3 इज इक्वल टू R7 इज इक्वल टू R9, दिस इज इक्वल टू, ये निकालते हैं हम। उसके बाद जो आपका R4 है और R6 है ये भी आपस में बराबर है, so R4 this is equal to R6,
ये देख लेंगे कितना है, एंड जो आपका आर टू और आर एट है दिस इज ऑल्सो इक्वल, सो आर टू दिस इज इक्वल टू आर एट दिस इज इक्वल टू राइट। अब देखिए ये आर वन है, दिस इज योर आर वन, तो आर वन को निकालने के लिए क्या करेंगे हम, हमें जे निकालना पड़ेगा, जहां से लेके जहां तक हमें जो लेंथ थी वो दिया है दिस इज 120, जो पहले प्रॉब्लम थी उसमें आप देख सकते हैं राइट, और जो जहां से लेके जहां तक है जे डिस्टेंस दिस इज आल्सो गिवन दिस इज 100 mm राइट। सो दिस इज ए राइट एंगल ट्राइंगल ना, ये क्या हो गया आपका राइट एंगल ट्राइंगल हो गया, तो राइट एंगल ट्राइंगल से हम क्या करेंगे R1 की वैल्यू निकाल लेंगे, R1 की क्या वैल्यू आएगी 100 स्क्वायर, तो अगर मैं इधर इस तरीके से लिखूं सो R1 दिस इज इक्वल टू 100 स्क्वायर, R1 दिस इज हाई पार्ट इन यूज ना, प्लस 120 स्क्वायर दिस इज इक्वल टू हाउ मच निकाल लो, सो दिस इज 156.2 है ना, सो दिस इज 156.2 mm, तो ये आपका आ गया, ये सारी इक्वल्स हैं तो 156.2 mm। अब आर फोर इज इक्वल टू आर सिक्स, ये आपका आर फोर है 100 mm, ये आपका आर सिक्स है 100 mm, जहां से जहां तक डिस्टेंस दिस इज गिवन, तो ये तो सीधा आ गया, ये आपका आ गया सीधा 100 mm राइट। एंड आर टू एंड आर एट, आर टू एंड आर एट इक्वल है, आर टू कितने डिस्टेंस है 120, तो ये भी आपका 120 है, सो दिस इज इक्वल टू 120 mm। सो दीज वैल्यूज आई हैव कैलकुलेटेड, ये वैल्यूज मैंने कैलकुलेट कर ली है राइट। अब आपको पता है कि जो इसमें ये सारी वैल्यूज आपकी कैलकुलेट हो गई, अब आप क्या करेंगे, व्हाट यू विल डू, अब हमें क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा। अच्छा, इसकी हम डायरेक्शंस भी ले लेते हैं, ये जो अगर शेयर फोर्स की डायरेक्शंस ने पहले हम कैलकुलेट कर ले, मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर लेते हैं। सो सी जो आपका है, अब इसके बाद क्या करेंगे, हमें पी डैश निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पी डैश है ना, दिस इज इक्वल टू पी डैश आपका क्या क्या था, दैट इज सी इन टू आर, यही था ना पी डैश। इसी तरीके से अगर हमें पी वन डैश निकालना होगा तो ये हमारा हो जाएगा सी इन टू आर वन, पी टू डबल डैश निकालना होगा तो ये सी इन टू आर टू, पी ट्रिपल डैश निकालना होगा सी इन टू आर थ्री। तो इसका मतलब है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ सी, तो सी की वैल्यू आप कैलकुलेट करो, कॉन्स्टेंट की वैल्यू कैलकुलेट करो, मैं इसको बिठा दूंगा राइट। ये थोड़ा सा ये नोट कर लीजिएगा, R1, R3, R7 और R9, ये मैं यहां पे लिख लेता हूं, R1 इज इक्वल टू R3, R7, R9, दिस इज इक्वल टू 156.2 mm, R4, R6, दिस इज इक्वल टू 100 mm, and R2, R8, this is equal to
120 mm, right? So that's, I don't need anything. So this I have noted on. ये आप निकाल लीजिए आप. So इसका मतलब है कि सबसे पहले हमें C की वैल्यू निकालनी है. So what is the relation of C? C क्या क्या रिलेशन था? जैसे आपको पता है C is equal to, ये ऊपर वाला मिटा लेते हैं, there is no need of this. So that I will get some space to write on. तो आपका C था P into E divided by R1 square plus R2 square plus R3 square R4 square R5 square R6 square because there are 9 divers, so I have to write down all the radial distance, 9 radial distance here. R7 square, R8 square plus R9 square, right? ये थोड़ी सी लंबी कैलकुलेशन है. चलो, so C is equal to P into E की वैल्यू निकाली थी हमने. This is how much? 22 point something. This I have not written. Twenty-two point five into 10 to the 6. So this is 22.5 into 10 to the 6 divided by. So, तो देखिए R1, R3, R7 और R9 ये क्या थे आपस में बराबर है. ये वाले R1, उसके बाद ये R3, R1, R3, वेयर इज R7 एंड R9, ये चार चीजें बराबर हैं. तो मैं आप मैं इसको इस तरीके से भी लिख सकता हूं. मींस 4 इंटू ये तीनों चारों बराबर है तो आप कह सकते हैं 4 आर वन स्क्वायर 4 इंटू 156.2 का होल स्क्वायर प्लस आर फाइव तो आपका जीरो हो जाएगा. दिस इज जीरो, इसको तो लिखने की जरूरत नहीं है. अब आगे आपका आर फोर और आर सिक्स ये आपस में क्या है, ये भी आपस में बराबर है आर फोर और आर सिक्स. तो मैं ऐसे लिख सकता हूं 2 इंटू आर फोर और आर सिक्स क्या 100 है, 100 का स्क्वायर प्लस आर टू एंड आर एट. अब कौन सा रह गया, एक जे रह गया, आर टू रह गया एंड आर एट रह गया. यस, सो दिस इज 2 इंटू 120 का होल स्क्वायर बिकॉज आर टू एंड आर एट दिस इज इक्वल टू 120, राइट. And R5, this is equal to 0 because this rivet is lying on the centroid of the system. So you can say, तो जहां पे क्या होगा, जहां पे कोई मूवमेंट नहीं होगा, कोई शेयर फोर्स नहीं होगी, क्योंकि ये रिवेट जहां पे ही लाई कर रही है. So क्या है, ये आपका आ जाएगा. तो C की वैल्यू आप जरा कैलकुलेट करके बताइए मुझे. What is the value of C? Calculate. Bring your calculator and find the value of C. So this is 153.69. Check कर लीजिए. So this is your 153.69. So here C is 153.69. Right? C की वैल्यू मिल गई हमें. अब बहुत इजी है. मैं अगर कहूं P डबल डैश P डबल डैश वन
सेकेंडरी शेयर फोर्स ऑन द रिबेट वन, तो ये किसके बराबर होगा, सी इंटू आर वन। तो सी क्या है, 153.69 एंड व्हाट इज योर आर वन, दिस इज 156.2, राइट। कर लो कैलकुलेट कितना आया ये, 153.69 इंटू 156.2, 24006, ये आया 24006 न्यूटन। इस ऐसे ही आपका P2′ आएगा, C इंटू आर टू, दिस इज इक्वल टू 153.69 इंटू वेयर, व्हाट इज योर आर टू, आर टू कितना है, आर टू इज 120, सो आपका जो आ जाएगा इंटू 120, राइट। आर टू आपका कितना आ गया, 120, कर लीजिए 153.69 इंटू 18442.8, सो दिस इज 18442.8, राइट। ऐसे ही ये जो आपका P1 आया है, P1′CR1, ऐसे ही आपका ये आपका P1′X के बराबर होगा, P3′ भी इतना ही होगा, फिर आपका P7′ सेम वैल्यूज एंड P9′ सेम वैल्यू, राइट, बिकॉज R1, R3, R7 एंड R9 आर इक्वल, सो P1′, P3′, सॉरी P1′, P3′, P7′ एंड P9′, सो ऑल दीज सेकेंडरी शेयर फोर्स ऑन ऑल दीज रिवर्स, रिवर्ट नंबर 1, 3, 7 एंड 9, इसका जो मैग्नीट्यूड होगा, दिस इज 24006.9। इसी तरीके से मैंने P2′ निकाला, सो P2′ और P8′ सेम, P8′, तो ये जो इसकी वैल्यू होगी, यही वैल्यू आपकी P2′ के ऊपर होगी और यही वैल्यू आपकी P8′ के ऊपर होगी। इसी तरीके से हम एक वैल्यू और निकाल लेते हैं, P4′ की वैल्यू निकाल लेते हैं, P4′ सी इंटू आर फोर, सो सी क्या है, 153.69 एंड व्हाट इज आर फोर, दैट इज 100, तो ये आपका आ गया 153.690 न्यूटन, और यही आपका P4 एंड यही आपका P6′ आपका है, राइट। तो इसी तरीके से आपने इसका मैग्नीट्यूड्स जो थे ये आपने कैलकुलेट कर लीजिए, क्योंकि ये रेडियल डिस्टेंस चार रिवर्ट्स का सेम था, इसलिए मैंने एक की वैल्यू निकाली तो चारों की वैल्यू इसके बराबर ही होगी, बिकॉज दैट इज इक्वल टू CR1 इन, अगर सेकंड का मैं इसका थर्ड का शेयर स्ट्रेस लेता, दैट इज इक्वल टू C इनटू R3, अगर मैं इसका 7 का लेता, P′7 लेता, तो दैट इज CR7 एंड P′ अगर मैं 9 का लेता, CR9, तो R1, R3, R7 एंड R9 they are all same, the value of C is same, so it means that the magnitude of this P1′, P3′, P7′ and P9′ is same, and that is equal to 24006 newton, just like this P2′ I have calculated, so here aapka R2 aur R8 same distance hai, value of C is same, to jo value aapki P2′ ki aayegi wohi aapki P8′ ki aayegi, और इसी तरीके से P4 और P6 भी आपका सेम आए, तो ये वैल्यूज आपकी आगे, इसको हम इधर लिख लेंगे, है ना, इधर थोड़ा सा लिख के रख लेते हैं, क्योंकि बाद में हमें
तो मैं इधर लिख लेता हूं, ये आपका P1" दिस इज इक्वल टू P3" दिस इज इक्वल टू P4" दिस इज इक्वल टू P7" एंड दिस इज इक्वल टू 24006 न्यूटन। दिस इज द फर्स्ट वैल्यू जो मैंने जहां पे नोट कर ली है बिकॉज आई रिक्वायर दिस वैल्यू। इसी तरीके से P2' और P" आपका सेम होगा, सो P2" दिस इज इक्वल टू P8" एंड दिस इज इक्वल टू हो मच 18442, दिस इज 18442 इंटू 8 न्यूटन। सो इसको भी मैं बॉक्स में रख लेता हूं, दैट इज सेम। तो इस तरीके से आपका P4 और P6, इसी तरीके से आपका P4" दिस इज इक्वल टू P6" दिस इज इक्वल टू 15369, दैट इज 15369, राइट 15369 न्यूटन। तो जे भी मैं इसमें रख लूंगा, राइट, तो जे वैल्यू भी आपकी आ गई, राइट। जहां तक आपका क्लियर है, राइट। अच्छा, तो ये चीजें सारी क्लियर हो गई, इसकी कोई जरूरत नहीं है हमारे पास। अब देखिए, नो वी विल ड्रा द डायरेक्ट शेयर स्ट्रेस की डायरेक्शन तो मैंने दे दी थी, अब मैं किसकी डायरेक्शन को ड्रा करूंगा, सेकेंडरी शेयर स्ट्रेस की, राइट, सॉरी सेकेंडरी शेयर फोर्स की डायरेक्शन को मैं, आई हैव टू गिव द डायरेक्शन ऑफ द सेकेंडरी शेयर फोर्स। तो डायरेक्शन ऑफ सेकेंडरी शेयर फोर्स के बारे में मैंने क्या बताया था, कि ये जितने भी रिवर्स हैं, रिवर्स के सेंटर से आप क्या करें, लाइंस ड्रा करें और सीजी के ऊपर ये लाइन मिलनी चाहिए, राइट, और उसके बाद इस लाइन के ऊपर क्या करेंगे आप, जो परपेंडिकुलर होगा, मींस जैसे मैं अगर एक रिवर्ट की बात करता हूं, रिवर्ट नंबर वन की, मैं जहां पे आपकी सेकेंडरी शेयर फोर्स की डायरेक्शन को शो करना चाहता हूं, तो मैंने क्या करना, जे सेंटर पॉइंट जो है रिवर्ट का, इसको मैंने सीजी के साथ ज्वाइन करना है, और ये जो लाइन होगी इस लाइन के ऊपर मैंने क्या करना है, परपेंडिकुलर डारा करना है। व्हाट वी हैव टू डू, I have to draw the perpendicular on this line. वो जो perpendicular होगा, जो direction होगी perpendicular की, that is the direction of the secondary shear force on that particular river. ठीक है, तो ये line तो मैंने draw कर दी थी, अब मुझे क्या करना है, now I have to draw the perpendicular. अब देखिए, ये जो जहां पे जो मूवमेंट आपका क्रिएट हो रहा था, जैसे मैंने आपको बताया कि आपका मूवमेंट था पी इंटू ई, ये मूवमेंट आपका क्या था, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में था, यही एक चीज यहां पे समझने वाली, क्योंकि परपेंडिकुलर की बात करें तो आप कह सकते हैं सर ठीक है ये परपेंडिकुलर ड्रा कर दिए, ऐसे भी कर सकते हो आप, और ये परपेंडिकुलर आप दूसरा इधर से भी कर सकते हो, लाइक वाइज दिस, ऐसे भी आप परपेंडिकुलर ड्रा कर सकते हो इस लाइन के ऊपर किस तरीके से, राइट, इधर करो या इधर करो। अब ये चीज आपको देखनी है कि परपेंडिकुलर की किस डायरेक्शन में हमारा होना चाहिए, क्या हमारा परपेंडिकुलर इस डायरेक्शन में होना चाहिए या क्या हमारा परपेंडिकुलर इस डायरेक्शन में होना चाहिए। सो एक्चुअली इन सम बुक्स दिस इज क्लियरली रिटन इन सम बुक्स दैट ये जो आपका जहां पे जो मूवमेंट क्रिएट होगा, जो आपका रेजिस्टिंग फोर्स का जो मूवमेंट क्रिएट होगा, उसकी डायरेक्शन आप सेम ले सकते हैं, इन द सेम डायरेक्शन ऑफ द मूवमेंट। अगर ये आपका मूवमेंट था लोड के साथ, आपका मूवमेंट सेंट्रॉइड में क्लॉकवाइज डायरेक्शन था, सो यू कैन आल्सो टेक द मूवमेंट ऑफ द रेजिस्टिंग फोर्स इन द सेम डायरेक्शन, बट आई थिंक इट इज नॉट प्रैक्टिकली राइट, वी कैनॉट टेक द मूवमेंट इन द सेम डायरेक्शन, बिकॉज
This moment is the opposing moment, that is in the opposite direction. So in some books it is written like this. I am not going to challenge them, but I feel that what I am doing, this is right. आपका जो मूवमेंट होगा इसके ऊपर, वो जो आपका सेंट्राइड मूवमेंट होगा उसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा. इफ दिस मूवमेंट इज क्लॉकवाइज, सो दैट मूवमेंट इज इन द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. सो दैट मूवमेंट इज इन द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन. वो हमारा मूवमेंट किस डायरेक्शन में होगा? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा. यू अंडरस्टैंड दिस? तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कैसे होगा? तो इसका मतलब है कि ये मूवमेंट हमारा, ये लाइन का जो परपेंडिकुलर है, ये आपका इस तरीके से ये आपका आएगा डायरेक्शन इसकी, ये आ गई पी डबल डैश, राइट, वन, पी डबल डैश वन. यू अंडरस्टैंड दिस? आप आ जाइए, ये रिवर्ट है, ये अपने लाइन ज्वाइन की है, तो उसका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या होगी? इसकी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन इस तरीके से होगी, डाउनवर्ड, राइट, क्योंकि हमें तो इसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रा करना है ना, तो इसका जो परपेंडिकुलर होगा वो डाउनवर्ड होगा, ना कि अपवर्ड होगा. ये इस तरीके से चल रहा है, ये वाला, राइट, ऐसे, और उसके बाद ये डाउनवर्ड, ये तो आपका आ गया था पी फोर डैश, ये वाला ऊपर वाला क्या था, पी फोर डैश, राइट, ये तो डायरेक्ट शियर फोर्स थी ऊपर, ऊपर डायरेक्शन में पी फोर डैश. अब जहां पे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या होगी इसकी, दिस इज द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, लाइक दिस. ये सेवन था ना, जीरो सेवन, रिवर्ट नंबर सेवन. तो ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ऐसी होगी, ये होगा आपका पी डबल डैश, पी डबल डैश सेवन, राइट. अब ये है, अब देखिए ये वाला है, इसमें किस तरीके से डायरेक्शन होगी इसकी एंटी क्लॉकवाइज, इसकी कैसे होगी? इसकी डायरेक्शन भी इसी डायरेक्शन में होगा, सेम डायरेक्शन में, सॉरी सर सॉरी. तो ये जहां से रिवर्ट को ज्वाइन किया, तो इसकी डायरेक्शन कैसे आएगी? इसकी डायरेक्शन इस साइड के ऊपर होगी, राइट. ये आपका आ गया पी एट डबल डैश. अब ये आ गया, दिस इज, ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ऐसे मूव करेगा, तो इसका परपेंडिकुलर होगा इस लाइन के ऊपर इस तरीके से, तो ये आपका परपेंडिकुलर इस लाइन का होगा ऐसे, राइट. तो ये नाइन था, ये रिवर्ट नंबर नाइन, ये पी डबल डैश नाइन, यस, राइट, ये सिंगल था. यू अंडरस्टैंड दिस? अब आ गया जे वाला. तो जे वाला क्या है? इस तरीके से है, ये लाइन है, राइट. तो इस लाइन के ऊपर जो डायरेक्शन होगी इसकी एंटी वाइज, ये भी तो डायरेक्शन इसी साइड के ऊपर होगी, इसका परपेंडिकुलर डायरेक्शन ऐसे ही होगी, राइट. तो ये आपका कौन सी आ गई, फोर सिक्स थ्री फोर फाइव, ये आपकी आ गई पी सिक्स डबल डैश. यू अंडरस्टैंड दिस? अब तीन की बात करते हैं, तो ये है तीन, थ्री. तो ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन कैसे होगा? ये वाला, दिस इज परपेंडिकुलर, जो ये आएगा पी थ्री डबल डैश, ये एंगल आएगा इसका. अब जे वाला है, रिवर्ट नंबर टू, ये परपेंडिकुलर है, कैसे मिला है? तो जे आपका इस डायरेक्शन में होगा, ये पी टू डैश, राइट, और ये. सो दिस इज द डायरेक्शन, दिस इज द डायरेक्शन विच आई हैव गिवन टू यू, दिस इज द डायरेक्शन. ठीक है, सो ये डायरेक्शन आपको क्लियर हो गया. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. डायरेक्शन क्या थी? सेंट्रॉइड से रिवर्ट का जो सेंटर्स है, वहां से इसको ज्वाइन कर लीजिए, और ये जो लाइन जो होगी उसके ऊपर आप परपेंडिकुलर डायरेक्शन ड्रा कर दीजिए, और इसका जो परपेंडिकुलर जो होगा, अगर आपका
P into me, that is the turning moment effect जो होगा इसका load का, eccentric load का, if that is in the clockwise direction, तो जो आपकी shear force जहां पे develop होगी उसका जो effect होगा that is in the anti-clockwise direction. तो ये हमने ये जो सारे shear force की directions show किया है that is the anti-clockwise direction. तो आप इसमें देखिए from the figure, so जहां से अगर देखें आप from जो figure हमने draw की है, मुझे बताइए जो अब point आता है कि heavily loaded rivets कौन सी होंगी और critical loading कहां पे होंगी, जहां पे जैसे मैंने आपको बताया था theta आपका for heavily loaded rivets theta is in minimum. Theta क्या है आपका? Minimum होना चाहिए. अब देखिए अगर मैं इसके और इसके बीच में देखूं तो theta ये है, अगर इसके और इसके बीच में देखूं तो theta तो ये है 180 degree. अगर इसके ये आपका क्या था, ये आपका P double dash sorry P dip, ये आपका था P 7 ये डैश और ये, और इसमें ये एंगल हो गया ये वाला राइट. अगर मैं इसमें देखूं सो दिस इज योर एंगल, अगर इसमें आ जाऊं तो सो दिस इज योर एंगल 9 का ये एंगल होगा, इसका भी ये एंगल होगा, दिस इज इन द सेम डायरेक्शन, दिस इज हैविंग अ मिनिमम एंगल, और ये भी आपका एंगल जो होगा मिनिमम होगा. सो एज पर दिस सिस्टम जहां पर भी आपका एंगल ज्यादा है तो ये आपका 90 डिग्री एंगल होगा राइट. तो जहां पे जो आपका सिस्टम है एज पर द रिवर सिस्टम के हिसाब से एंड एज पर द एंगल्स, बट वी हैव सीन दैट दैट द रिवर नंबर 3 6 एंड 9 रिवर्स नंबर्स 3 6 एंड 9 are heavily loaded rivets. ठीक है, अब इनके ऊपर हमने देखना है ये 3 6 9 heavily loaded rivet. अब एंगल तो मिनिमम है, एंगल के बाद हमें क्या देखना पड़ेगा, इनका रिजल्टेंट देखना पड़ेगा. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसका एंगल निकाल लेते हैं. देखिए जो आपका cos थीटा 3 है दिस इज इक्वल टू cos थीटा 9 एंड दिस इज इक्वल टू ये आपका cos थीटा 3, ये इस एंगल की बात कर रहा हूं मैं, इस एंगल को निकालना है, इस एंगल को निकालना है. तो इस एंगल को निकालने के लिए ये ले लीजिए आप, ये क्या आएगा, ये आपका है 156.2, ये मैंने कैलकुलेट किया था ओरिएंटल, एंड दिस इज योर 100, तो ये आपका आ जाएगा 100 अपॉन 156.2 राइट. इसी तरीके से जो cos थीटा 9 है इसमें भी आपका 100 है और ये कितना है 156.2, तो ये कितना आएगा, हंड्रेड जीरो पॉइंट सिक्स फोर, सो दैट इज जीरो पॉइंट, दैट इज जीरो पॉइंट सिक्स फोर राइट. cos थीटा 3 निकल गया. अब हमें देखिए इनके बीच में रिजल्टेंट लेना पड़ेगा, बिकॉज ये फोर्स आपकी वर्टिकल है, ये एंगल में है, तो हमें क्या है इसकी रिजल्टेंट फोर्स निकालनी पड़ेगी, और जहां से फिर हमें देखना पड़ेगा कि मैक्सिमम रिजल्टेंट फोर्स किसकी निकली राइट. तो पहले मैं रिबट नंबर 3 की, रिबट नंबर 3 ले लीजिए, रिबट नंबर 3 रिजल्टेंट फोर्स, तो रिबट नंबर 3 की रिजल्टेंट फोर्स क्या आएगी आपकी, P 3 डैश स्क्वायर
plus P3 double dash square plus 2 P3 dash P3 double dash cos theta 3. This is right, यही होगा, ये आ गया resultant. रिजल्टेंट राइट, रिजल्टेंट फोर्स पी आप कह सकते हैं, मैं इसको रिजल्टेंट लिख लेता हूं. अब देखिए पी थ्री डबल डैश जो डायरेक्ट शेयर फोर्स थी वो तो बराबर थी 5 किलो न्यूटन मीन्स, इसे मैं लिख देता हूं 5000 न्यूटन में कन्वर्ट करके प्लस पी थ्री डबल डैश ये लिखा है मैंने 24006 का होल स्क्वायर, 24006 का होल स्क्वायर क्या था P1 P3, P7, that is P, sorry, this is P9 कर लीजिए, right? So 5000 whole square, this whole square plus 2 into 5000 into 24006 इंटू cos theta 3 कितना है 0.64 राइट, तो ये कैलकुलेट कर लीजिए R9 सेम ही होगा मैक्सिमम रिजल्टेंट, ठीक है ना, ये रिजल्टेंट लिख लीजिए. तो करिए इसको सॉल्व कीजिए, कितना आया बताइए मुझे, टू सेवन फोर सेवन फाइव न्यूटन, सो दिस इज 27475 न्यूटन, ये नोट कर लीजिए आप. तो रिजल्टेंट जो आपका था रिवट नंबर 3 और रिवट नंबर 9 के ऊपर कितना 2747 न्यूटन. अब हमें एक रिजल्टेंट और निकालना पड़ेगा राइट, वी हैव टू कैलकुलेट वन मोर रिजल्टेंट, इसको मिटा देते हैं, दैट इज ऑन द रिवट नंबर 6, ऑन रिजल्टेंट ऑन रिवर्ट नंबर 6, इसको निकालिए कितना आया, दैट इज 5000 राइट प्लस 15390 राइट, 15390 बिकॉज इसमें आप देखिएगा जो cos थीटा एंगल होगा वो क्या होगा, थीटा इज इक्वल टू 0, और जब आपका थीटा 0 होगा तो ये आगे वाला पोर्शन आपका क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, इसमें स्क्वायर में इसको ऐड कर लें एंड यू विल गेट दिस वैल्यू ऑलमोस्ट, दिस इज 2369 न्यूटन राइट, दिस इज 2369 न्यूटन आर सिक्स रिजल्टेंट ऑन 6, दैट इज 2369. तो अब जहां से आप देखेंगे ये रिजल्टेंट की वैल्यू आई थी रिवट नंबर 3 और 9 में 27479, ये रिजल्टेंट की वैल्यू आई है रिवट नंबर 6 में 2396. तो मैक्सिमम रिजल्टेंट कहां पे हुआ, मैक्सिमम रिजल्टेंट कहां पे हुआ, मैक्सिमम रिजल्टेंट मैक्सिमम रिजल्टेंट
on the rebut number 3 and 9, right? इसके ऊपर हुआ that is equal to 2747 न्यूटन, right? 2747 न्यूटन. You understand this? तो हमें क्या लेना है? मैक्सिमम रिजल्टेंट लेना है. तो अब मैक्सिमम रिजल्टेंट फोर्स क्या होगी? तो सो देयरफॉर मैक्सिमम रिजल्टेंट इज इक्वल टू टाउ इंटू पाई बाई फोर इंटू डी स्क्वायर. यही होगा एरिया, स्ट्रेस इंटू एरिया. दिस इज द मैक्सिमम रिजल्टेंट. वैल्यू पुट कर लो आप. देयरफॉर 27475 टाउ आपको दिया था, आई थिंक 40 दिया था. 40 इंटू पाई बाई फोर इंटू डी स्क्वायर, राइट? सो देयरफॉर डी स्क्वायर कितना आया? कैलकुलेट हाउ मच द डी स्क्वायर इज. कैलकुलेट करके बताओ मुझे. So d square is, check करते ही आना ये, that is 875 according to me, therefore तो d कितना होगा? D आपका आया 29.58. दिस इज द डायमीटर ऑफ द रिबट. एंड एज पर स्टैंडर्ड अगर हम ले, द स्टैंडर्ड ऑफ द रिबट होल अगर मैं 29 mm लेता हूं, राइट? तो स्टैंडर्ड डाया, तो देयरफॉर स्टैंडर्ड डाया रिवट होल का ट्वेंटी नाइन एम एम. तो डाया आप रिवट का डाया कितना होगा? दैट इज 27 mm. ये आप लॉग जो आपकी डिजाइन डेटा बुक है वहां से आपको मिल. सो दिस इज ये इतनी डाया की रिवट हमें क्या करने पड़ेगी? डिजाइन पर करने पड़ेगी, हमें सिलेक्ट करने पड़ेगी अगर इस किस्म की प्रॉब्लम है तो. जे और सारी रिवट्स क्या है इनका डाया? आप कह सकते हैं इनका जो दे आर हैविंग द इक्वल क्रॉस सेक्शन एरिया आर द इक्वल साइज यू कैन से. तो जो डायामीटर हमने अगर इस किस्म की प्रॉब्लम हो कि अगर 45 किलो न्यूटन लोड आपका सेंट्रिक लोड लगा हुआ है इस रिफिंग सिस्टम में एंड दैट लोड इज 500 मीटर फ्रॉम द सेंट्रोइड ऑफ द रिफिंग सिस्टम, तो ऐसे केस में अगर हमें रिबट हमें सेलेक्ट करनी होगी तो दिस इज द प्रोसीजर, दिस इज द वे हाउ वी विल सेलेक्ट द सिस्टम, हाउ विल सेलेक्ट द रिबट्स. इस तरीके से हमें ये रिवट सेलेक्ट करने होगी, इस तरीके से हमें डिजाइन करना होगा और डिजाइन करने के बाद हमने ये फाइंड आउट किया कि अगर हमें इतनी स्ट्रेस जो है इसने विदस्टैंड करनी है, इतनी स्ट्रेस दिया है, शियर स्ट्रेस इतना है, तो ऑन दैट बेसिस वी हैव डिजाइन दैट द रिवट दैट शुड बी 29 mm, रिवट होल जो है दैट शुड बी 29 mm एंड द रिवट अकॉर्डिंग टू दिस दैट शुड बी 27 mm. सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम. I want to solve this problem here so that you can understand all the concept of the eccentric loading जो मैंने आपको इस तरीके से पढ़ाया था. और ये problem भी मैंने ऐसे ही ली है, इसमें आपका complete step by step जिस तरीके से हमने वहां पे calculations किया था वहां पे step by step हमने करके बताया था
और ये प्रॉब्लम भी ऑलमोस्ट उसी हिसाब से हमने सॉल्व किया है, सो दैट कि आपका जो कंसेप्ट है सेंट्रिक लोडिंग का और जो सेंट्रिक लोडिंग के प्रटेन न्यूमेरिकल्स होंगे, इन सभी का करने का यही एक तरीका है, यही तरीका है। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो आप कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, राइट। सो दिस इज ऑल अबाउट योर दिस लेक्चर, थैंक यू वेरी मच। तो जो मेरा रिफ्टेड जॉइंट का जो डिजाइन ऑफ रिफ्टेड जॉइंट था, दिस इज माई लास्ट लेक्चर नाउ, एंड इसके बाद जो मेरा नेक्स्ट होगा मैं डिजाइन ऑफ बेल्टेड जॉइंट के ऊपर आऊंगा, राइट। तो डिजाइन ऑफ बेल्टेड जॉइंट के ऊपर आऊंगा और ये आपको पूरा कंप्लीट, आई थिंक आई हैव जस्ट गिवन 7 लेक्चर्स ऑफ दिस। तो अगर आप ये सारे लेक्चर्स अगर आप कंप्लीटली क्लियरली देखेंगे तो इसमें आपकी कंप्लीट इंफॉर्मेशन होगी, कंप्लीट इंट्रोडक्शन होगी, जो आपके PYQ टाइप के क्वेश्चन आपके गेट में आते हैं, जो आपके दूसरे प्रोफेशनल एग्जामिनेशन में आते हैं, तो उन सभी का आपके पास मटेरियल आपको मिल जाएगा। बिकॉज मैंने एक एक चीज को, एक एक कंसेप्ट को कंप्लीट डिटेल में जो है आपको बताया है। सो थैंक यू वेरी मच फॉर विद मी इन दिस क्लास। सो नेक्स्ट आई विल टेक यू आर दिस डिजाइन ऑफ वेल्डेड जॉइंट। थैंक यू वेरी मच।